हेलो फ्रेंड्स, पौष्टिक भगवान किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसा हेल्दी ड्रिंक बताने जा रही हूँ जिससे आपका वेट भी बहुत लूज़ होगा और अगर आपको कफ है तो उसमें भी बहुत ज़्यादा रिलीफ आ जाएगा। ये मेरा अपना एक्सपेरिमेंट है। मेरी बेटी को कफ की बहुत प्रॉब्लम थी। 2-4 साल मैंने उसकी दवाइयाँ ली लेकिन उसको कोई आराम नहीं आया था और उससे उसका वेट भी बढ़ गया था। फिर मैंने कुछ रिसर्च करके मसालों के ऊपर ये एक ड्रिंक तैयार करा जिससे उसका वेट भी बहुत लूज़ हो गया है और कफ में भी उसको बहुत रिलीफ आ गया है। तो आप सब भी ट्राई करिए, इससे आपको कोई नुकसान नहीं है। सारी घर की आयुर्वेदिक सामग्री हैं और बाहर की दवाइयाँ लेने से वैसे ही बहुत नुकसान होता है। आप इसको बना के पीजिए, आपको कफ में और वेट में काफ़ी आराम मिलेगा। तो मैं आपको इसकी सामग्री बता देती हूँ। मैंने 1 चम्मच जीरा लिया है, 5 काली मिर्चें ली हैं, 2 लौंग, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 1 आप तेज़पत्ता ले लीजिए, अदरक का 1 टुकड़ा और 5 से 6 पत्तियाँ तुलसी की। अब मैं आपको उसका मेथड बताती हूँ। सबसे पहले गैस ऑन करके 1 गिलास हमने इसमें पानी डाला है। पानी डालकर आप उसमें तुलसी की पत्तियाँ और तेज पत्ता ये आप उबलने दीजिए। बाकी की जो सामग्री है उसको आप थोड़ा सा कूट के डालिए। ये बहुत अच्छा ड्रिंक है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और बहुत फ़ायदा करता है, तो आप इसको ज़रूर बनाइए। कूट लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अच्छे से कूट लिया है। अब इस पूरे मसाले को भी हम उबलते हुए पानी में हमको ट्रांसफ़र करना है और अच्छे से इसको भी उबालना है। 5-1 मिनट तक इसको उबलने दीजिए। ये देखिए आप, हमारा ये जो ड्रिंक है अच्छे से बॉईल हो रहा है और आप इसको अगर सुबह खाली पेट पीते हैं तो बहुत जल्दी असर करेगा। वैसे आप दिन में इसको कभी भी ले सकते हैं, नाइट में भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप सुबह सुबह इसको मॉर्निंग में लेते हैं खाली पेट तो ये बहुत अच्छा ड्रिंक है। अभी अच्छे से बॉईल हो गया है। अब हम गैस ऑफ करके इसको गिलास में ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से बॉईल हो गया। आप इसको छान लीजिए और आप फ्रेंड्स, जितने भी आपके फ्रेंड हो या करीबी रिश्तेदार, किसी को भी अगर ये प्रॉब्लम है तो आप उसके साथ ये बिल्कुल शेयर कीजिए। इसमें बहुत इसको फ़ायदा मिलेगा आपको। अब हम इसको गिलास में ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए फ्रेंड, ये हमारा ड्रिंक बिल्कुल रेडी है। आप इसको गरम गरम पीजिए और आप सबके साथ इसको शेयर करिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, आपको इससे फ़ायदा होता है, तो आप प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। थैंक्स फ्रेंड्स।